हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल द सोशल टाइम्स में। दोस्तों, जैसा कि हमारे देश में कोरोना वायरस की स्थिति बहुत ही गंभीर होती जा रही है। कोरोना वायरस से लोग त्राही त्राही कर रहे हैं। हर जगह हाहाकार मचा हुआ है ऑक्सीजन के लिए। तो दोस्तों, इस स्थिति में मैं आपको कुछ बेसिक उपाय बताऊंगा जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत फ़ायदा होगा इसका। कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा जो आपके घर में ही मौजूद हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले, जब भी आपको खांसी हो या बुखार हो या सर में दर्द हो या आपके शरीर में दर्द हो, सबसे पहला काम करना है कि आपको ये मान लेना कि मुझे कोरोना वायरस हो गया है और अपने आप को आइसोलेट कर लें। दूसरी चीज़, आपको खांसी जब भी हो तो काली मिर्च, लौंग, अजवाइन, इन तीनों में से जिसका भी स्वाद आपको अच्छा लगता हो, इसे दिन में 2-3 बार चूसें। ठीक है। गर्म पानी की भाप दिन में 2 बार लें। गर्म पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। हल्दी के पानी में उसमें थोड़ी हल्दी मिला लें और सुबह शाम उसके गरारे करें। उससे क्या होगा कि अगर कोरोना वायरस अगर आपकी नाक में है तो गर्म पानी की भाप से वो वही समाप्त हो जाएगा। अगर आपकी जीभ में है तो हल्दी के जो पानी से आप गरारे करेंगे उससे आपको फ़ायदा होगा। तो गले में है तो गर्म पानी पिएंगे, गरारे करेंगे तो उससे वही समाप्त हो जाएगा। ठीक है। और अपनी इम्यूनिटी को बेस्ट करें। विटामिन सी का यूज़ ज़्यादा करें। आंवला का यूज़ ज़्यादा करें। च्यवनप्राश का सेवन करें। ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको कुछ बेसिक आयुर्वेदिक उपाय बताऊंगा, कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन बताऊंगा जिनको आप अपने घर में रखें। मैं तो ये कहता हूँ कि अगर आप इन चीज़ों को अपने घर में रखते हैं तो आपको किसी भी किट की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये किट अगर आप अपने घर में रखते हैं तो आपको इसका बहुत बड़ा फ़ायदा मिलेगा। आप अपने आप को सुरक्षित रख पाएंगे, अपनी फैमिली पाएंगे, अपने बच्चों को सुरक्षित रख पाएंगे। तो सबसे पहली चीज़, आपको त्रिभुवन कीर्ति रस, एक एंटीवायरल है। इसकी गोली आपको सुबह शाम एक गोली दिन में 2 बार लेनी है खांसी आने पर। दूसरी बात, आपको हल्का बुखार हो तो आप महासुदर्शन घनवटी की 2 गोली सुबह शाम ले सकते हैं। ये एक एंटीबायोटिक है, आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और काढ़ा दिन में 1 बार या 2 बार जरूर पिएं। काढ़े का सेवन दिन में 2 बार जरूर करें। उसके बाद आपको फेफड़ों को मजबूत करने के लिए, क्योंकि ये जो वायरस है सबसे पहले फेफड़ों में अटैक कर रहा है, लोगों के फेफड़ों को नुकसान पहुंचा रहा है। तो अपने फेफड़ों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए सीतोप्लासी चूर्ण आधा चम्मच सुबह शाम आप लें, प्लस श्वास कुठार रस, उसकी 1 गोली आप सुबह शाम लें। ठीक है। रिलैक्स रहें, नेगेटिव चीज़ों से दूर रहें, क्योंकि आजकल नेगेटिविटी न्यूज़ चैनल ज़्यादा दिखाते हैं, पॉजिटिव चीज़ें कम दिखाते हैं। वो पहले आपको ये बताते हैं कितने लोग मर गए, कभी आपको ये नहीं बताएंगे कितने लोग सही हुए। पॉजिटिव रहें, रिलैक्स रहें, योग करें, प्राणायाम करें। ठीक है। म्यूज़िक सुनें, कॉमेडी देखें, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। और आप देखेंगे कि एक छोटे छोटे बेसिक उपाय को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप इस कोरोना वायरस से सुरक्षित रह पाएंगे, अपने आप को सुरक्षित रख पाएंगे, अपनी फैमिली को सुरक्षित रख पाएंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कोई मेरे सुझाव, मेरे टिप्स पसंद आए होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को ऑन करें, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। लाइक करें, ये वीडियो और लोगों में शेयर करें, जिससे और लोगों को फ़ायदा हो। और हाँ, कमेंट्स ज़रूर करें, बताएं कि आपको कैसा लगा। नमस्कार।